आज के टाइम में सबसे ज्यादा दुखी कौन है? दुखी वही है जो सबसे प्यार कर रहा है, जो सबकी हेल्प कर रहा है, जो सबके बारे में सोच रहा है। पता है वो दुखी क्यों है? अगर कोई इंसान किसी की मदद करता है ना, तो सामने वाला बंदा उसका एहसान नहीं मानता। वो ये सोचता है अरे इसको इतना सब कुछ कैसे आता है, ये इतना सब कुछ कैसे जानता है, ये हमसे इतना आगे क्यों निकल गया है। वो यही नहीं देखेगा कि उस बंदे की उस चीज के पीछे कितनी मेहनत है। और आपको पता है खुश कौन है? जो लोग चापलूसी करते हैं, जो लोग मतलबी होते हैं, जो लोग अपने काम के लिए ना गधे को भी बाप बना लेते हैं, अपने काम के लिए लोग झूठे रिश्ते तक बना लेते हैं, वो लोग इतने खुशी हैं। और जो लोग ना दिल के साफ हैं वो रो रहे हैं, और वही दुखी है यार इस दुनिया में।